हेलो, वेलकम सेल्फ होम केयर यूट्यूब चैनल। तो आज हमारे पास ये रेडमी का मे बी ये 12C हो। ओके, ये ड्रॉप डाउन हैवी ड्रॉप डाउन की वजह से डेड में आया था। एक्चुअल में ये लाइट प्रॉब्लम कह के आया था मेरे पास, लेकिन मैंने जब देखा तो ये ऑन नहीं था, डेड था। ओके, देख सकते हैं यहाँ पे ये डिस्प्ले नया डलवाया गया है, लेकिन ये फिट नहीं किया गया है। जब ये डिस्प्ले डलवाया किसी टेक्नीशियन भाई ने तो देखा कि सेट ऑन नहीं हो रहा है। वो बोल रहे थे कि बस हो सकता है लाइट प्रॉब्लम। ओके, तो मैंने देखा तो उसके बाद यहाँ पे जो ऊपर देखो, ऊपर ये फिनिशिंग आ रही है, लेकिन नीचे देखिए तो यहाँ पे इतना गैप रह रहा है डिस्प्ले के बीच में। इसका मतलब है कि ये एक्सीडेंटल बोर्ड है, और यहाँ पे देखने में भी कुछ ऐसा ही लग रहा है बोर्ड की हालत थोड़ी सी, लेकिन बोर्ड बिल्कुल फ्रेश है। ओके, अभी ये एक्सीडेंटल बोर्ड है, देखते हैं रिपेयर होता है तो करेंगे, नहीं होता है तो ट्राई कर सकते हैं। हमारा काम ट्राई करके ट्राई तो कर ही सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले इसको देखते हैं कि इसकी कंडीशन क्या है। ओके, बैटरी वोल्टेज वगैरह वगैरह सब कुछ देख लेते हैं, और वो सब देखने के बाद हम कंफर्म हो जाएंगे कि क्या सीन चल रहा है इस फ़ोन में। ओके, बूटिंग वगैरह भी देख लेंगे। ओके, बैटरी वोल्टेज 3.7 है, इसका मतलब है कि सेट ऑन होना चाहिए था बैटरी से भी, लेकिन हमारा ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है। ओके, ये तो हो गई बैटरी की कंडीशन। ओके, अब हम इसे एक बार डीसी से भी चेक कर लेते हैं कि डीसी से क्या आती है रीडिंग। ओके, मैं डीसी का रीडिंग यहाँ मल्टीमीटर में दिखाने वाला हूँ। ओके, मल्टीमीटर में देख लेना डीसी का रीडिंग। मल्टीमीटर को मैं एम्पियर मोड में सेट कर रहा हूँ अभी। ओके, किया एम्पियर मोड पे सेट। और इसका एक प्रोब लगाते हैं बोर्ड में, और एक प्रोब लगाना है हमें। एक बार हमें ओके, तो ऐसे ही देख लेंगे, कोई टेंशन है नहीं। पॉइंट टू वोल्टेज सेट कर दिया है। ओके, देखते हैं डीसी में क्या रीडिंग आ रही है। ठीक है, वो मीटर पे देख लेना, मीटर एम्पियर मोड पे है अभी, यहाँ से आइडिया लग जाएगा। ओके, हाँ, बैटरी का पॉजिटिव से पॉजिटिव, डिवाइड पॉजिटिव, यहाँ पे हम वोल्टेज देते हैं। ओके, इसको करते हैं हम तकरीबन 75, 74, 75, 74, 75 मिली एम्पेयर पे जाके स्टक कर रहा है। ओके, मतलब इसका मतलब है कि इस जब जैसे ये 74, 75 की स्टक में है, तो इसका मतलब है मे बी ये पोर्ट की कंडीशन में रुका हुआ होगा। ओके, अगर ये पोर्ट बन रहा होगा तो सिंपल सी बात है, ये एक्सीडेंटल बोर्ड है। ओके, हम देखेंगे, चेक करेंगे कि हो सकता है सीपीयू एमएमसी या रैम किसी से प्रॉब्लम हो सकती है इसमें। ये एक टाइप तो देखा जाए तो 9A की तरह ही है ये फ़ोन भी। हाँ, इसमें 72 का 73, ऑलमोस्ट 75 की स्टैक है बोल सकते हैं। ओके, तो इसमें हम एक बार पोर्ट चेक करके देख लेते हैं। ओके, देखना अगर साउंड, कंप्यूटर का साउंड सुन लेना। कंप्यूटर पे कनेक्ट कर रहा हूँ मैं। ओके, ओके, कंप्यूटर पे ये कनेक्ट का आवाज़ आ गया है। ओके, ये फ़ोन मीडियाटेक बेस्ड फ़ोन है, मीडियाटेक का फ़ोन है। तो एक बार मैं इसका पोर्ट भी चेक करवा देता हूँ। ओके, आ, इसका पोर्ट में टी, इसका पोर्ट भी मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, अगर दिखता है तो देख लेना। कि विंडो का वो विंडोज नहीं दिखेगा यहाँ पे, नहीं दिख रहा है। ओके, साउंड से पता लग ही गया होगा। नहीं तो एक बार इसको फुल
वो कर देता हूँ, एक बार हटा देता हूँ स्क्रीन कैप्चर पे, कैप्चर डिस्प्ले कैप्चर। ओके ओके, ये देख लेना डिस्प्ले कैप्चर में, यहाँ पे साइड पे देखना वो। ओके, इस साइड पे देखिएगा हमारा यहाँ पे एमटी कीबोर्ड बन रहा है। ओके, तो इसको हटाते हैं। डिस्प्ले कैप्चर को ऑफ कर देते हैं। ओके, चलो अब स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि क्या क्या फॉल्ट हो सकती है। ओके, इसमें ये ड्रॉप डाउन सेट है, हो सकता है हमें तीनों आईसियाँ रिवॉल्व करनी पड़े, तीनों या चारों, पावर भी कभी कभी करनी पड़ सकती है, लेकिन देखते हैं क्या क्या रिवॉल्व करना पड़ सकता है हमें। देखो बोर्ड देखा जाए तो डेंट दिख रही है बोर्ड में बहुत सारी। ओके, यहाँ पे भी बहुत हैवी डेंट दिख रही है। ओके, और ये सीपीयू साइड में तो ना कुछ डेंट वेंट तो नहीं दिख रहा है। ओके, तो सबसे पहले हम इसको पिक्चर में फिक्स कर लेंगे। ओके, और फिक्सर पे फिक्स करने के बाद देखते हैं। ऐसे टाइम पे कई दफ़ा ये भी रहता है कि रैम वैम टूटा उटा ऐसा केस भी रह जाता है कि ये रैम अलग से आती है इसमें, मुझे जहाँ तक लगता है। ओके, मुझे लग रहा है इसमें रैम अलग से ही होना चाहिए। ओके, नहीं भी हो सकता है, हो भी सकता है। मैंने अभी तक इसमें ये पर्टिकुलर मॉडल पे काम नहीं किया है। ओके, तो मुझे जहाँ तक लग रहा है ये 9A जैसा ही होगा, रैम और सीपीयू और यूएमसी अलग अलग होंगे। ओके, बहुत हैवी ड्रॉप की कंडीशन में आया है हमारा। ओके, ये रैम अलग ही है इसमें और सीपीयू भी अलग है। ओके, ये रहा हमारा रैम। मुझे लगता है इसमें ग्लूड नहीं है, 9A में ग्लूड आती थी। ओके, 9A में ग्लूड आती थी, 9A में ग्लूड आती थी, इसमें ग्लूड नहीं है। ओके, तो पहले इसका सील्ड निकाल लेते हैं। पहले इसका सील्ड निकाल लेते हैं सबसे पहले तो। ये हल्का सा लिफ्ट हो गया है। ओके, तो हमारी ट्वीजर वीजर भी यहाँ पे हल्का सा फंस सकती है, इतना भी लिफ्ट नहीं हुआ है अभी तक। ओके, एक बार जैसे हमारा कोई शार्प वाला टूल अंदर चला गया तो हमें आसानी रहेगी। ओके, ये गया। ओके ओके, बिल्कुल आराम आराम से निकालना है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है सील निकालते टाइम। ओके,
हमारा सेट बिल्कुल प्रॉपर वे में निकल चुका है। ओके, देख लो, ये भी निकल चुका है। ये देखो, ये देखो, वाओ यूएनसी तो पूरी पच की पड़ी है। ऐसी कंडीशन में फोन क्यों ना पोर्ट में हो। ओके, अब बताओ, हमने देखा फोन पोर्ट पे था। ओके, और पोर्ट पे था यूएनसी की। देखो एक भी प्रिंट बोर्ड में नहीं है, हमारी सारी की सारी प्रिंट यूएनसी पे ही आ गई है। ओके, ये क्या हो गया कि हैवी ड्रॉप की वजह से ये कुछ हैवी हुआ होगा, एक्सीडेंटल हुआ, फाइट टाइप, लड़ाई टाइप कुछ हुआ होगा, तो इस कंडीशन में आई है। ओके, तो इसमें ऐसे सर पकड़ सकते हैं कि अब इसमें बीजे 153 है, इसमें ज़्यादा पिन तो उतनी काम की नहीं रहती है, फिर भी मतलब इतने बॉल बना के इतना टाइम लेके कस्टमर कस्टमर से क्या कहेंगे, कितना खर्चा करवाएंगे, ये भी तो मैटर करता है। इसमें ये सीन हो गया ऐसे सिर पकड़ने का। ओके, ऐसे सिर पकड़ने का, क्योंकि इसमें सारा प्रिंट हमारी आईसी पे आ गई है, बोर्ड की प्रिंट। ओके, मैं जो वीडियो की स्टार्टिंग में भी कह रहा था कि मैं भी हो सकता है ऐसा सीन आ जाए, सीन हुआ भी, मैं बोल रहा था टूटा उटा हुआ, लेकिन इसमें तो कुछ अलग ही सीन है, टूटने की तो बात ही नहीं है। अब इसे या तो स्वाइपिंग करना पड़ेगा या तो इसी को रिपेयर करना पड़ेगा। ओके, अब इसको रिपेयर करने के लिए तो बहुत डिफ़िकल्टी है। अटेम्प्ट कर सकते हैं, ऐसा नहीं अटेम्प्ट नहीं कर सकते, लेकिन इसमें वही मैटर करता है कि टाइमिंग वगैरह की, टाइमिंग कितना ले रहा है, ये कस्टमर खर्चा क्या करेगा। ओके, तो ये बहुत ही हार्श कंडीशन है लिटरली। मज़ा आ गया देख के एक फ़ोटो ले लेते हैं मज़ेदार वाला। ओके, मज़ेदार है। ये फ़ोटो देखा जाए तो मैं मुझे लग रहा है सिर्फ एक या दो ही बॉल बचे होंगे बोर्ड में, नहीं है ज़्यादा तो। ये बिल्कुल ही हैवी ड्रॉप डाउन के केस में। ओके, वैसे कंडीशन में कस्टमर डाटा की आस करते हैं तो बनाएंगे, बाकी तो फिर ऐसा ही है, देखा जाएगा क्या होता है। ओके, इसमें देखा जाए तो हमारी कौन कौन सी लाइन बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। ओके, देखे हैं, यहाँ यहाँ से देखने की ट्राई करते हैं। ओके, यहीं से देखने की ट्राई करते हैं, ये इम्पोर्टेंट है, ये। ओके, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये। ओके, ये इंटरनल लाइन है, ये भी इंटरनल, ये इंटरनल, ये इंटरनल, ये इंटरनल, ये एक्सटर्नल भी मिल सकता है। ओके, ये इंटरनल लाइन है, ये चाहिए, ये भी इंटरनल, ये भी इंटरनल है, ये भी लगता है इंटरनल लाइन है, ये भी, ये, और ये वाई, ये ए, ये तो सारे एन सी हैं इतने, ये। ओके, इतने लाइन तो हमें प्रॉपर बनाने ही है अगर रिपेयर करना भी है तो। ओके, तो देखते हैं, अगर अगली वीडियो में ये बन पाया तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं बन पाया तो देखते हैं क्या होता है। सी यू नेक्स्ट टाइम। सोचा था तो बना के वीडियो बना के पोस्ट करेंगे,
लेकिन एक बात तो पता चली ना कि मैंने जो बताया कि ऐसे ऐसे कंडीशन हो सकते हैं, ऐसे ऐसे बूटिंग, ऐसे हमने जो चेक किया, हमें डाउट लग रहा था सीपीयू एमएमसी रैम पे कुछ फॉल्ट हो सकती है, वैसे उस तरीके से हमें फॉल्ट तो मिल गई एमसी से ही। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ऐसे कंटेंट फिर आते रहेंगे। ओके, अगर ये फ़ोन बनता है, कस्टमर खर्चा पास करता है, तो इसका नेक्स्ट पार्ट डेफिनेटली यही बोर्ड बनाने की, ओके, स्वाइपिंग नहीं, यही बोर्ड बनाने की वीडियो मैं डालने की कोशिश करूँगा अगर कस्टमर एग्री होता है तो। ओके, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, और बस यही कहना है। स्टार्टिंग किया है तो सपोर्ट करिएगा। थैंक यू सो मच, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।